भारत और पाक तनाव के बीच 7 मई यानी कल का दिन बड़ा दिन रहने वाला है। कल मॉक ड्रिल किया जाएगा। इसके साथ ही युद्ध सायरन बजाया जाएगा। गृह मंत्रालय ने राज्यों को निर्देश जारी किए हैं। तकरीबन 244 जिलों में हवाई हमले की चेतावनी के सायरन बजेंगे। इस ड्रिल में कई गतिविधियां होंगी ताकि आम लोग और प्रशासन दोनों को आपात स्थिति से निपटने की ट्रेनिंग मिले। आपको ये भी बता दें, एयर रेड सायरन हवाई हमले की चेतावनी देने वाले सायरन बजाए जाएंगे। यह सायरन सुनकर लोगों को सुरक्षित जगहों पर जल्द से जल्द जाना होगा। जिन देशों पर अक्सर युद्ध का खतरा बना रहता है, वहां कुछ सेकंड पहले ही चेतावनी देने के लिए एयर रेड सायरन का इस्तेमाल किया जाता है।